ओपीएम बर्ड के बारे में कुछ ऐसे हिडन फैक्ट्स जो आपको बिल्कुल किसी ने सही नहीं बताए होंगे, लेकिन आज मैं इसका दूध और दूध पानी का पानी करके रख दूंगा। सबसे पहले ओपीएम बर्ड, जिसको ऐसा माना जाता है कि आपको कुछ सेकंड में हिप्नोटाइज करके आपकी आत्मा को शांत कर सकता है, क्योंकि ये इतना ताकतवर होता है। और अगर आप इसके पास जाओगे तो हिप्नोटाइज होकर खुद गिर जाओगे और फिर ये आपको इस दुनिया से ही उठा देगा। अब ऐसा मैं नहीं कह रहा, ऐसा तो उन लोगों की वजह से हुआ है जिन्होंने सीजीआई से बनी नकली वीडियोस और फोटोज पर यकीन कर लिया है और शॉर्टी के तौर पर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर गूगल के आड़ में इसे वायरल कर रहे हैं। लेकिन हकीकत में ऐसा कोई बर्ड इस जमीन पर है ही नहीं।